नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये आपलं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता पाचवीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापन चाचणी एकची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकूण चाळीस गुणांची चालू शैक्षणिक वर्षासाठी आपल्याला ही प्रश्नपत्रिका नक्कीच उपयोगी ठरणारी मित्रांनो आपण नवीन असाल आणि आपण अजूनही चॅनलला सबस्क्राईब केलं नसेल तर चॅनल सबस्क्राईब करून बेलायकोनवर क्लिक करून ठेवा म्हणजे यापुढे होणाऱ्या परीक्षेच्या प्रश्नपत्रिका आपल्याला अशाच पद्धतीने उत्तरासहित सहज उपलब्ध होते इयत्ता पाचवी विषय हिंदी गुण चाळीस प्रथम सत्र प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित प्रश्न, उत्तरा प्रश्न पहिला पाच गुणांसाठी निम्नलिखित प्रश्नो के जबाब पुरे वाक्यो मे लिखो एक गर्मी से तपते लोगों को बूंदे क्या पहुंचाती है जवाब गर्मी से तपते लोगों को बूंदे शीतलता पहुंचाती है दो नीम के शीतल छाया किसके कारण है जवाब नीम की शीतल छाया घनी पत्तों के कारण है तीन किसान का नाम क्या है जवाब किसान का नाम रामदीन है चार चौराहे पर वर्दी पहनकर कौन खड़ा है चौराहे पर पुलिस का सिपाही वर्दी पहने खड़ा था पाँच क्षमा की माता जी का क्या काम करती है क्षमा की माता जी सरपंच का काम करती है भाग किसने किससे कहा तीन गुणां साथ एक कल मेरी बहन का जन्मदिन है क्षमा ने सभी बच्चों से कहा दो हम दूर तीर्थ यात्रा पर जा रहे हैं रामदीन ने अपने चारों बेटों से कहा तीन आज से कर्मवीर राज्य के नए मंत्री होंगे राजा ने जगत राम से कहा अशा पद्धति ने अपन यह प्रश्न की उत्तर पूर्ण कराए चे रिक्त स्थानों की पूर्ति करो पूरे देश में खुशहाली लाओ खेत में नन्हे नन्हे अंकुर निकल आए मैं तो केवल एक पेड़ हो नाम है मेरा नीम चार आज मेरा जन्मदिन है पाँच कर्मवीर निर्धन परिवार का प्रतिभाशाली नवयुवक था इस तरह से रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी चाहिए बहभाग जोड़िया मिलाव चार अंकों के लिए सैनिक को देश की रक्षा करना वकील कोर्ट में केस लड़ना चालक, ब गाडी चलाना, कुम्हार मिट्टी के बर्तन बनाना या पद्धतीने जोडला वैजायत अ भाग पहचानो और लिखो चार अंकों के लिए एक मैं जंगल का राजा कहलाता हूँ जवाब है शेर दो मुझे रंग बिरंगे पंख मिले हैं जवाब है मोर तीन मैं कविताएं लिखता हूँ जवाब कवि चार मैं गांव का मुखिया हूं जवाब सरपंच प्रश्न उचित विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करो अंकों के लिए एक जीवन में परिश्रम के बिना कुछ भी संभव नहीं दो हम कान से सुनते हैं तीन ताजमहल आगरा में है चार अन्न किसान खेतों में उगाता है नीम ने हमेशा सबको सुख देने की ठानी है अगला प्रश्न लिंग बदले दो अंकों के लिए एक आदमी औरत, भाई बहन समानार्थी शब्द लिखो एक पेड़ वृक्ष कहानी कथा ड विरुद्धार्थी शब्द लिखो एक अनेक धरती आसमान ई वचन बदलो तारा तारे बुंदे बुंदे इस तरह से अगला प्रश्न किसी एक विषय पर आठ से दस पंक्तियों में निबंध लिखिए पेड़ हमारे मित्र है मेरी माँ मेरी पाठशाला और मेरा प्रिय त्यौहार यहाँ पर मेरी पाठशाला पर निबंध लिख कर दिया है देखिए वो मेरी पाठशाला हमारे जीवन को सफल बनाने में पाठशाला का सबसे बड़ा योगदान होता है पाठशाला एक मंदिर के समान है जहां हम रोज पढ़ने आते हैं ताकि अपने जीवन में उज्जवल भविष्य प्राप्त कर सके मेरी पाठशाला का नाम शुभदा विद्यालय है वह बहुत बड़ी और अच्छी पाठशाला है हमारे पाठशाला में कक्षा पहली से बारहवीं तक के विद्यार्थी पढ़ने आते हैं यह विद्यार्थियों के लिए कंप्यूटर और बडा खेल का मैदान है अच्छे टीचर है इसीलिए मेरी पाठशाला सबसे अच्छी है अशा पद्धतीने विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता पाचवीची प्रथम सत्र संकलित मूल्यमापनाची प्रश्नपत्रिका या ठिकाणी आपण हिंदी विषयाची उत्तरासहित अभ्यासलेली आहे यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल ऐकॉनवर क्लिक करा जे नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन आपल्यापर्यंत सहज मिळेल थँक्यू